wear a mask at all times, maintain social distancing, and sanitize your नहीं है hands. वेखो है जड़ी जे ना ट्रेन जे थे एक्सपो 2020 इत्थे ने विजिट कराना है पता नहीं किथे किथे लेकिन ट्रेन है दो बगियां तीन बगियां दो बगियां समझो ठीक है ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ट्रेन है भी फ्री है इत्थे एक्सपो 2020 ਦੇ ਅੰਦਰ ਘੁਮਾਏਗੀ पता नहीं किथे वेखो चलो टुरेगी तो फिर वेखी जाएगी हैं आज टुरती नहीं पी अज 10 जनवरी 2022